कम व्यूअर्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम स्क्रैम्बल्ड एग जो है वो बनाने जा रहे हैं। ये बहुत ही हेल्दी होता है सबके लिए, बच्चों के लिए भी, जवानों के लिए भी, बूढ़ों के लिए भी। और इसे सहरी में एक हेल्दी रेसिपी के तौर पे हम यूज़ करते हैं। तो आइए इसे शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये 2 अदद जो हैं वो हमने अंडे लिए हैं और इसे हम अच्छी तरह से फेंट लेंगे। अब ये हमने थोड़ा सा फ्रेश मिल्क लिया है और इसमें हम थोड़ा सा नमक, उस पे जायका वो शामिल करेंगे। और ये थोड़ी सी काली मिर्च। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब ये हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया, तो इसे अब इसमें हम शामिल कर देंगे। अब फिर इसे ज़रा बीट कर लेंगे अच्छी तरह से, फ्लफी सा हो जाए। अब हम ये पैन में थोड़ा सा ऑयल लेंगे। थोड़ा सा इसे गर्म करके तो फिर हम उसको, जो हमने फेंट के रखे हुए हैं अंडे, तो उनको डालेंगे। हाँ जी, ये देखें, ये इस तरह से हम इसे डाल देंगे। अब ये देखें, ये थोड़ा थोड़ा सा पकना शुरू हो गया, क्योंकि हमने बहुत ही लो फ्लेम रखा हुआ। तो इसको यहाँ से उठाएंगे किनारे से और इसको हम इस तरह से ले आएंगे सेंटर में, और ये फिर उधर चला जाएगा। इस तरह से फैला देंगे और फिर इसको ऐसे सेंटर में लेते आएंगे। ये आप देख रहे हैं, बड़ा स्लोली इसको इस तरह से हम हिलाते जाएंगे। ये देखें, ये बड़ा ही प्यारा सा स्क्रैम्बल एग जो है वो हमारे तैयार हैं।